It's good. Nice film. Acting सबसे ज़्यादा आपको Come on, they both are brilliant actors and Amitabh Ji के बारे में क्या बोले? It's all good. और movie song के लिए बात की जाए क्या? Everything is good. I mean, the movie songs and all the performance and everything was great. Yeah. They were all guest appearance, but the whole focus was on Amitabh Ji, so it was like amazing. So, top 5, how many stars? I think it should be given full. Thank you. It's good. You should watch it once. How many stars? 5. Different situation based songs hai to entertainment ke hisab se nahi situation dekh ke sirko na it was difficult actually tino ne acha kaam kiya it was nice thank you very good yeah movie mein jaise nayi heroine hai akshara yeah bahut achhi thi Dhanush was very good. Amitabh Bachchan saw was great, and Ilaiyaraja's music was phenomenal. 5 stars. Yeah. Thank you. बहुत इमोशनल हो गए अमिताभ बच्चन का रोल ज़्यादा अच्छा लगा या धनुष का दोनों के दोनों बहुत अच्छे थे गाने हाँ गाने में वो कितने स्टार देंगे 4 Movie is quite good. I'm a great fan of Big B, so as it is, and he is a terrific actor. Everyone knows. Concept was good, script was good. R. Balki, I think he is the director, right? Written and directed. But I feel the song should have been more. I don't know why they have not put. Usually in Hindi movies they have lots of songs. Otherwise it was quite good. Akshara have done first movie for her. I think she needs. Yeah, I don't know. I was not able to judge her performance much. Whatever role she had, she was okay. But she was looking quite petite and plump. She should have lost some weight. Otherwise, if you want to ask something about the movie is good. I'll give 3.5. Concept was quite good. It's a masterpiece with stellar performances. बहुत ही बखूबी अमिताभ बच्चन आई थिंक ही इज सेट अनदर बेंच मार्क फॉर ऑल द एक्टर्स एंड धनुष ही इज फिनोमिनल आई मीन देर इज़ वन सीन इन विच ही ड्रैग्स अमिताभ बच्चन यू नो एंड लिटरली दोनों का यू नो एक्सीलेंस दिखता है कि यू नो बोथ ऑफ देम दे हैव कैरियड आउट सो वेल एंड देर इज अनदर सीन वे यू नो अक्षरा हसन शी टेक्स अ शॉवल एंड शी यू नो एडमोनिशंस बोथ ऑफ देम आई मीन ऑल द सीन्स दैट यू विल बी सीइंग यू नो यू विल बी अमेज्ड बाय द टैलेंट और आर बाल्की इट्स हिज हैट्रिक आफ्टर चीनी कम एंड वन अदर मूवी पा तो आई थिंक ही हैज़ अनदर फेदर इन हिज कैप विद दिस मूवी और अक्षरा हसन आई थिंक शी इज़ अनदर फीमेल हु स्टैंड्स आउट विद हर स्पंकी रोल एंड दिस इज़ अ मूवी विच विल मेक यू लाफ विच विल मेक यू क्राई बहुत ही टचिंग सीन्स है बहुत ही हिलेरियस सीन्स है एंड अमिताभ बच्चन ओ माई गॉड ही रियली डिजर्व्स टू बी द मैन ऑफ आई मीन एक्टर ऑफ द मिलेनियम आई मीन वो और धनुष उनके साथ मतलब धनुष को उनके साथ काम करने का जो मौका मिला है और उन्होंने इतना बखूबी निभाया दोनों ने अपना रोल बहुत ही खूबसूरत आई वुड लाइक टू गिव 5 out of 5 बिकॉज इट्स जस्ट फ्लॉलेस शमिताभ इज आर बाल्की'स बेबी वी हैड वेरी हाई एक्सपेक्टेशंस ऑफ द पिक्चर बट देन इट हैज गॉट इट्स फ्लॉज ऑल्सो द टेम्पो कुड हैव गॉन फास्टर द क्लाइमैक्स इज माइंड ब्लोइंग एंड अमिताभ बच्चन व्हेन ही लूजेस हिज वॉइस और व्हेन धनुष इज स्पीकिंग विदाउट अमिताभ्स वॉइस There should have been subtitles. Pidli Si Baatein is hummable, a lovely song, very well recorded, very well sung. Romance is missing. There should have been some romance between Akshara and Dhanush. Akshara Hasan is a welcome addition to the list of Bollywood newcomers. She has done a beautiful job. Gana is the highlight. The song that I love is Pidli Si Baatein. And R. Balki ki direction ki baat ki jaye. Yeah, R. Balki, he could have gone a bit faster as far as editing is concerned. He could have gone a bit faster. 10-12 minute ya 15 minute bhi picture ko agar short kar dete, it would have done good to the picture. 2.5 ghante ki picture hai, 2.25 ghante, 2 ghante 12 minute tak theek thi picture.
Understand it? I mean, it could have gone a bit faster, at least, you know, with due respect to R. Balki. Nobody can remove defects in his direction. But Amitabh Bachchan has done a superb job. So out of five, how many stars? Out of 5 years, 3.5 I can give you. I can give you 3.5 out of 5, Shamitab. Thank you, sir. मेरे हिसाब से फिल्म हिट नहीं है और हाँ चलिए थोड़ा ही दादा इतने हैं यार रेडी इधर आ जाओ ना सब चारों तरफ आ जाइए अरे कुछ वहाँ से आ जाइए ये वेट सर इधर एक मिनट अमिताभ बच्चन के हिसाब से हमारी दृष्टि में जो हमारे 2.5 घंटा खराब किए गए 2 स्टार से ज़्यादा इस फिल्म को मिलना नहीं चाहिए। जो डायरेक्टर का डायरेक्शन अपने ढंग से थोड़ा बहुत ठीक किया लेकिन राइटर ने बिल्कुल फिल्म की बाट लगा दी। कहानी जो कहना चाह रही थी वो कह ही नहीं पाई, 3 जगह मिसगाइड किया। इसका जो प्रमाइज था कहानी क्या कहना चाह रही थी उसको यही नहीं पता कहना क्या चाह रही थी। अमिताभ बच्चन का जो फिल्म का जो डायरेक्शन जो उनका लक्ष्य था कि एक छोटे से छोटा आदमी बड़े से बड़ा कैसे बन सकता है, वहाँ पर भी ये अपनी कहानी कह नहीं पाए। दूसरा जो अमिताभ बच्चन को एक कहना था, डिक्लेयर करना था कि मेरे को फिल्म इंडस्ट्री ने ठुकराया, अलग अलग जगह में भटका, मेरी आवाज़ का तिरस्कार किया गया, उस आवाज़ के कारण वो व्यक्ति दारू पीता है और शमशान में कब्रिस्तान में घूम रहा है, उसको इस एक हीरो मिलता है और वो अपनी आवाज़ देते हैं। अमिताभ बच्चन का प्रमाण ये था कि वो ये दिखाना चाह रहे थे, दिखाना चाहिए था जो नहीं दिखा पाए कि मेरी आवाज़ के कारण मुझे फिल्म इंडस्ट्री ने ठुकराया और मेरी आवाज़ के कारण मुझे बुलंद करना है, और वो सबको दिखाना चाह रहे थे कि देखो जिस आवाज़ के पीछे तुम लोगों ने मुझे तिरस्कृत किया है और मुझे डेवलप करके मैंने मेरी आवाज़ के कारण आज हर व्यक्ति ये हीरो को हीरो मान रहा है, आवाज़ मेरी है, ये सिद्ध करना था और ये डायरेक्टर सिद्ध नहीं कर पाया, यहाँ पर फिल्म पिट गई। और दूसरी बात जो कहना चाह रहा हूँ, एंड एकदम खराब इनने कर दिया। अमिताभ बच्चन वो हीरो ही मर गया, एक्सीडेंट में हीरो मरा और फिर हीरो के साथ में जिस ढंग से उसका ग्रोथ होना चाहिए पिक्चर का ग्रोथ नहीं हुआ। बच्चा गूंगा था, उसको आवाज़ मिली लेकिन बाद में वो क्लाइमेक्स में वो भटक गई, इसलिए इस फिल्म को केवल 2 स्टार मिलते हैं। और अमिताभ बच्चन के रोल में कोई कसर नहीं, उनने पिक्चर में जान डाली, जिस ढंग से उनने अपने आप को प्रस्तुत किया उसमें कोई शक नहीं, वो एक जैसे सुपरस्टार थे आज भी हैं रहेंगे, लेकिन पिक्चर में उनका रोल और हीरोइन की तो ऐसी इनने जिसको बम्बई की भाषा में बाट लगाना, हीरोइन को कुछ भी रोल नहीं मिला, हीरोइन में दम नहीं है और आगे वो हीरोइन बन भी नहीं सकती ये भी पक्का है। और जो हीरो था वो भी अपनी एक्टिंग आवाज़ अमिताभ बच्चन की देने के बाद भी अपना कमाल नहीं दिखा पाए, क्योंकि जैसी आवाज़ वैसी बुलंद उसके अंदर एक्टिंग थी नहीं और एक्टिंग वो ऐसी दिखा भी नहीं पाए, इसलिए 2 स्टार से ज़्यादा इस फिल्म को मिलना ही नहीं चाहिए। और अमिताभ के कारण देख सकते हो, और इस पिक्चर में कुछ नहीं है, 2.5 घंटे पिक्चर बोर करती रही और कुछ नहीं, क्योंकि मैं 2 आने टिकट था ना, जब 2 आने टिकट था उस समय से पिक्चर देख रहा हूँ, इस हिसाब से अमिताभ बच्चन के रोल में कोई कमी नहीं, एक्टिंग ने बराबर की, लेकिन वो फिल्म चलने लायक नहीं है और 2 स्टार से डाले मिल नहीं सकते। और कुछ पूछना? ओके, थैंक यू।